get down. हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अमरनाथ। आप देख रहे हैं टेक्निकल अमर। आज मैं इस फ्रिज स्पिनर का अनबॉक्सिंग करूंगा और बताऊंगा कि ये ऑफलाइन में महंगा है कि ऑनलाइन में महंगा है। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि मैं इसको खोल रहा हूँ, ये एकदम ऑनलाइन वाला ही है, सब मेड इन चाइना है। अगर ये आप ऑनलाइन से ख़रीदना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन पे मैंने लिंक दे दिया है, आप जाके चेक कर सकते हैं। ये स्पिनर मैंने सिर्फ ख़रीदा है 75 रुपीज़ में। ऑफलाइन में सिर्फ 75 रुपीज़ में मिलता है और ऑनलाइन में देखिए 150, 200, 1000 में मिलता है। ये मेरे ख्याल से आप ये ऑफलाइन अपने कोई नियर बाई शॉप पे जाके ही खरीद दीजिए, या फिर आप रहते हैं तो कोलकाता में तो आप मुझे इस नीचे ईमेल पे कांटेक्ट कीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन पे ईमेल है, कांटेक्ट कीजिए। इसका स्पीड भी एकदम अच्छा है। मैं आपको एक बाद में एक इसका स्पीड दिखाऊंगा, अभी देख लीजिए, बाद में भी थोड़ा दिखाऊंगा। इसका स्पीड भी एकदम एक्चुअल जो ऑनलाइन में मिलता है वैसा ही है। क्या फ़र्क पड़ता है ऑनलाइन और ऑफलाइन? इसका तो दोनों एक ही चीज़ ही। अगर आप ये 75 रुपीज़ भी अफोर्ड नहीं कर सकते हैं तो आपके पास सिर्फ चाहिए एक स्मार्टफोन। अगर आपके पास एक स्मार्टफोन है तो तब भी फ्रिज स्पिनर घुमा सकते हैं। सिर्फ आपको चाहिए इंस्टॉल करना पड़ेगा एक फ्रिज स्पिनर। इसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन पे दे दिया है, चेक डिस्क्रिप्शन। तो मैं ओपन करता हूँ। तो देख रहे हैं ये लोडिंग हो रहा है। अब इसको एक मिनट रुकिए, देखते हैं। जैसे कि देखा ये स्पिन घुमाइए, घर पे जाके घर पे बैठे रह के घुमाइए सिर्फ, और कोई काम नहीं है, सिर्फ घुमाते जाइए। इसे आपको इंस्टॉल कर लीजिए और घुमाते जाइए, लाइव जिंगा लाला हो जाएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। जय हिंद, वंदे मातरम। तो हमारा वापस आएंगे कुछ ऐसा ही वीडियो लेके, इसलिए वेट कीजिए हमारे नेक्स्ट वीडियो के लिए। सब डिस्क्रिप्शन को देखिए।